أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور آپ کی قوم کا توحید اور ایمان کے سلسلے میں جو چیزیں گزری تھیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دینے کے باوجود دنیا کے ظلم و ستم کے شکار قوم کو نجات دلانے کے باوجود اس وقت کی دنیا میں ہر قسم کا اعزاز و اکرام بخشتے ہوئے سارے انسانوں پر فوقیت سے نوازنے کے باوجود پھر اس قوم نے غیر مہذب ناشائستہ حرکات کیے. بات آگے تک یہاں تک بڑھی. ایمان پر قائم رہتے ہوئے دنیا کے اندر شرک اور مشرکوں کے اور بت پرستی کے طور طریقوں سے متاثر ہو کر اچانک ایمان سے کے دائرے سے خارج بھی ہو گئے, یعنی شرک کو اختیار کر لیا, بچڑے کو معبود سمجھ لیا, گائے کی پرستش شروع کر دی. اس کی تفصیلات گزرے, وہ جو ہوا تھا اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے. اس سلسلے میں یہاں تک ذکر ہوا تھا پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بھائی ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو جو نبوت کا حصہ تھے, وہ بھی نبی تھے لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معاون تھے اسسٹنٹ کی جیسی نوعیت تھی. وجہ بتا کر پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے درخواست کی تھی نبوت والے معاملے میں ان کو بھی شریک ٹھہرائیے. اس کی تفصیلات پارے 20 میں سورہ قصص میں آئیں گی. ایک معقول وجہ بتا کر جس کے تحت طویل تفصیل ہے, اس میں کچھ قصور وار سمجھا پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بھائی کو بھی 10 درازی بھی فرما دی تھی جو کل تفصیلات گزری. پھر فوری اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو کر جب قوم سے بات واضح ہو گئی تو توبہ فرمائی, معافی کی درخواست کی اپنے لیے, اپنے بھائی کے لیے اور اپنے قوم کی بھلائی کے لیے. اس سلسلے کو آگے بڑھتے ہوئے آج کی نہایت میں اللہ کا ارشاد ہوا, یہی ارشاد, یہی طریقہ, یہی اصول, یہی عادت قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے بھی ہے. گناہ میں مبتلا ہونے کے بعد گناہوں کی نوعیت الگ الگ ہے, مگر ہر گناہ قابل توبہ ہے, توبہ کے طریقے ہیں. گناہوں کا وبال دنیا کی زندگی میں پڑتا ہے عارضی طور پر, آخرت میں تو دائمی طور پر ہوگا. بس اسی اصول اور قاعدے کے تحت پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات میں بھی ایمانی اس پہلو کو, اسی نقطے کو بیان کرتے ہوئے چلتے ہیں. قصہ اور کہانی سنانا مقصد اور مطلب نہیں ہے. کوئی پاؤ پارے سے اس کی تفصیل گزر رہی ہے اور اگلے اور چند رکوع تک ہے. یہ سب کچھ تورات کا حصہ ہے. کلام پاک کی شان یہ بتائی گئی بار بار, مصدقا لما معہم لما معکم,
मौजूदा ज़माने में रहने वाले यहूदियों नसरानियों या जिन जिन को दीन का दावा है, अल्लाह को पाने का तरीक़ा ढूंढते हो, सही तरीक़ा ढंग क्या है, गलती किसने क्या की, तुम्हारी हर चीज़ की तस्दीक कर कर, जो खराबियाँ थी उसको खराबियों को जिक्र कर कर, सही चीज़ क्या है, और उस जैसी चीज़ों को इस उम्मत के लिए भी जिक्र करना है कि सिर्फ नाम के साथ इस्लाम का नाम और टाइटल रख कर ज़िम्मेदारियाँ नहीं हैं ये ना समझो, बल्कि ज़िम्मेदारियाँ और बढ़ जाती हैं। मुसलमान की हर सांस आना और जाना एक ज़िम्मेदारी के साथ है। तो क़ानून खुदावंदी को ज़िक्र फरमाते हैं, इन्नल्लज़ी यकीनन यकीनन बिला किसी शक व शुबा, इस जैसा मफहूम ज़िक्र करना है तो ही अरबी में इन्ना या अन्ना इस्तेमाल करते हैं। ये बात वाज़े की जा चुकी, इन्ना और अन्ना हमज़ा को ज़ेर से और ज़बर से दोनों एक ही बात है, एक ही माना है, एक ही मतलब है। अरबी के कायदे में इस्तेमाल का एक तरीक़ा अलग है। किसी भी जुमले के स्टार्टिंग पॉइंट पर जब होता है तो इन्ना, दरमियान में आता है तो अन्ना। जैसे कलिमे शहादत में अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अन्ना, क्योंकि बीच में आया हूँ, अगर शुरू होता है तो इन्ना से शुरू होती है बात, और उसी वक्त जिक्र करते हैं कि इसमें ज़रा भी शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं और इस फैसले में तब्दीली भी नहीं। ये क़ानून खुदावंदी अटल है। ईमान से जुड़े हुए फर्द के लिए पहला कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जहाँ जहाँ शुभों को शुभात हैं उसके शुभात को बातिल करके ख़त्म कर कर यकीन खतईयत के साथ बताने के लिए दूसरा कलिमा है जो कलिमे शहादत है। तो इन्नल्लज़ीन अत्तखज़ुल्लाह यकीनन यकीनन बिला किसी शक व शुबे के, यानी क़ानून खुदाबंदी समझ लो, इनके लिए ऐलान कर दिया गया। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने दरख्वास्त की, कल की वजाहत पे ये बात भी गुजरी थी, वलम्मा सुखिता फी अईदीहिम, सारी कौम को एहसास भी हो गया था कि हमने बहुत बड़ा गुनाह किया, शर्मिंदा भी थे, सर झुकाए हुए भी थे, पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम के रूबरू अपनी गलती का एतराफ़ भी कर लिया, तरीक़ा बताइए। अब अल्लाह के गज़ब से निकलने का, अल्लाह की रहमत में दाखिल होने का, और यही तरीक़ा इस उम्मत के लिए भी। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने दरख्वास्त की, हर पैगंबर अपनी उम्मत के हक़ में हमेशा दुआ हो रहा है, लेकिन हमारे नबी अलैहिस्सलाम की शान सबसे बुलंद बरतर। बाज रातें आपने ऐसी भी गुजारी कि पूरी की पूरी रात सिर्फ और सिर्फ अपनी उम्मत का लख लखा लगाए रखा, सिर्फ इसी लफ से अल्लाहुम्मा उम्मती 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 उम्मती, हत्ता क्या कि रूह के कब्ज़ होने का वक़्त भी एक सवाल का जवाब आपने ये तलब किया, जब इत्मीनान पर जवाब मिला अल्लाह ताला की तरफ से, सवाल यही किए, ऐ रब मेरे बाद मेरी उम्मत का कौन होगा। अल्लाह ने वादा फरमाया हम आए आपकी उम्मत के साथ, आपके बताए दीन के ऊपर इख्तियार करेंगे, उसके तरीक़े पर बाकी रहेंगे तो आपकी उम्मत के साथ हम आएँ। बहुत बड़ा माना और मतलब है, ज़िंदगी के हर शोबे में अल्लाह ताला की ताईद है, शर्त यही है कि ईमान के शरायत के साथ जुड़ कर आएँ। जिन्होंने भी उस गाय के बछड़े को माबूद बना लिया था, गाय की पूजा शुरू की थी, ऐलान अल्लाह का, उनको तो अपने रब के गज़ब का सामना करना ही होगा।
अल्लाह के गुस्से का सामना करना होगा, सजा पाना ही होगा, क्योंकि असल तौहीद का मसला था। वही वजाहत है, इन्ना अल्लाह ला यग़फिर अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा। गुनाह बहुत से हैं, छोटे बड़े बहुत से हैं, लेकिन रब की मेहरबानी गुनाहगार बंदों के साथ भी हो सकती है। ऐलान अल्लाह ताला का, शर्त यह है कि शिर्क का शायबा नहीं होना। अगर ये है तो हम चाहे तो इंसान के पूरे गुनाहों को भी माफ़ कर कर गुनाहगार बंदे को भी हम चाहे तो शर्त के साथ माफ़ कर देंगे, जन्नत में दाखिल कर देंगे, लेकिन शिर्क है तो हरगिज़ माफ़ नहीं करेंगे। लाजिमन यकीनन दोज़ख़ का सामना करना पड़ेगा। उसी जैसा मफ़हूम इनके लिए भी, इनको तो अपने रब के गज़ब का सामना करना ही होगा। ये नालू लफ्ज़ हैं, सीन लगाते हैं फ्यूचर टेंस के माना के साथ मखसूस कर देना है। अरे इनकी ज़िंदगी में, इस ज़िंदगी के बाद, इस दुनिया की ज़िंदगी के बाद वो क्या होती है इंसान की, मौत के बाद आखिरत। तो अब इसलिए तर्जुमे में, उर्दू के तर्जुमे में लफ्ज़ बढ़ जाता, इनको तो आखिरत में अपने रब के गज़ब का सामना करना पड़ेगा। उर्दू तर्जुमे में बढ़ाना पड़ेगा, अरबी समझने वालों को ज़रूरत नहीं बढ़ाने की। और यहाँ बढ़ाना इसलिए पड़ेगा कि इसलिए कि दुनिया का अलग से जिक्र है, फिर वो ज़िल्लतुन फिल हयात दुनिया, और दुनिया में भी रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। तो दो पहलू हैं, गुनाहगार गुनाहों की वजह से उसके रिएक्शन कहो या साइड इफेक्ट कहो, एक नहीं दो होते। आखिरत में तो होकर रहेगा, और ये बद कलामी, बद ज़बानी, बद अमली, गलत फिक्र, गलत अकीदा, ये तमाम के आसार इस दुनिया की ज़िंदगी में नहुसत की शक्ल में, बेबरकती की शक्ल में, ज़िंदगी की आफतों की शक्ल में, ख़ुद इंसान को इंसान पर मुसल्लत कर कर अजाब दिए जाने की शक्ल में, जिसकी तफसीलात चंद रुको पहले गुजर गए। और यल बेसकुम शियाँ वो यजीक अब्बास अकुम बास अब्बास, दुनिया के अंदर एक कौम दूसरे कौम पर हमलावर हो रही, डरा रही, धमका रही, ज़िंदगी तंग कर दे रही, क़ानून बता कर भी क़ानून का गलत तरीक़े से इस्तेमाल कर कर जुल्म ज़्यादती करती है। ये रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, ये अल्लाह ताला की तरफ से मुसल्लत करते हैं दावा होकर दीन के ऊपर कायम ना रहने के तंबी के तौर पर संभलने के लिए। ये क़ानून खुदाबंदी और अल्लाह की निज़ाम हुकूमत का तरीक़ा है। जब सुधरो न सिर्फ तुम पर मेहरबानी, तुम्हारे दुश्मन के ऊपर भी हो जाता है। तो दुनिया की ज़िंदगी में रुसवाई, अब उसकी वजह क्या हो सकती है रुसवाई की, तंगी, फ़ख्र, फाखा, सादी सीधी चलने वाली ज़िंदगी के लिहाज से, आम हालात के लिहाज से भी तंगी, एक कौम का दूसरे कौम पर नफ़रत करना, या आपस में लड़ाई झगड़े चलना, एक दूसरे में नफ़रत करना, भी इसी किस्म की चीज़ों में हम मुब्तला करके रखेंगे। तो नतीजा ये कि हर गुनाह के पीछे दो असर, दो नतीजे निकलते हैं, लेकिन ज़िंदगी रह तक मोहलत भी देते हैं। ये मोहलत सबके लिए थी, जो इस उम्मत के लिए भी, जो आप तवाब बनकर बैठे हैं, खुलू से दिल के साथ रुजू हो जाओ, तवा का तरीक़ा इख्तियार करना। दुनिया का क़ानून भी, फलां जुर्म हुआ
कब तक रखेंगे आप उसको जेल में, कब तक रखेंगे, कितने साल तक रखेंगे? सजा का तयन करते हैं, आप कहते हैं कि आप सजा काट लिया, अब आज़ाद हैं, आप बरी हैं। वो क्या थी? दुनिया के कानून के लिहाज से दुनिया वालों के पास एक तौबा का तरीक़ा था, कुदरत के पास भी ऐसी है। जैसे जिना के बारे में अब उसकी तौबा है, वो जो आखिरत का यकीन रखता है, इकरार करेगा, एतराफ़ कर लेगा दोज़ख के अज़ाब से बचने के लिए, यानी गुनाह के वबाल से बचकर दोज़ख से दूर होने के लिए तौबा का तरीक़ा है। गैर शादीशुदा के लिए 100 कोड़े मार देना सरेआम, कोड़े बात की अहमियत है, कोड़ों से बड़ी सज़ा जो है सबके सामने रुसवाई है, सबके रूबरू रुसवाई है। शादीशुदा शख्स है तो उसको रजम कर देना, मार देना, कातिल को कत्ल कर देना, कज़ालिक नज़्ज़िल मुफ़्तरीन, कानून खुदावंद ने बताए बस ऐसा ही हमारा, ये जिक्र कर कर इस उम्मत के लिए बिल्कुल ऐसा ही है। देखो हमारा तरीक़ा कुदरत का, जितने मुफ्तरी हैं बहदउला शरीक एक हकीकत है, उससे हटकर गैर को माबूद बनाना या अल्लाह ताला की ज़ात पर सबसे बड़ा इल्ज़ाम और तोहमत देना है, उसको कहते हैं इफ्तरा। ये उनको जिक्र कर कर उसके ज़िमन में इस उम्मत के अफराद से नसीहत करते हुए, देखो जितने लोग भी बुरे अमल करते हैं किए हैं, बुराई की तफसील तो पेश कर देते हैं कुरान खुद, लेकिन उसके बाद फिर तौबा कर लेते हैं खुलूस के साथ। तौबा के माने खुद गलत काम से पलट कर आना अच्छे काम की तरफ, अच्छी नसीहत की तरफ, इरादे के साथ, उसके लफ्ज़ी माना खुद है पलट कर आना। अल्लाह ताला बंदे की तौबा कबूल करता भी है तो आता तौबा अलैही, पता लक्का आदम रब्बी करीमात फताबा अलैही, अल्लाह ने तौबा कबूल कर लिया, यानी अल्लाह पलटा रहमत के साथ, मेहरबानी के साथ। तौबू इलल्लाह, इंसान तुम अल्लाह ताला की तरफ पलटो। इन गुनाहों खताओं के बाद जो पलट जाते हैं, तौबा कर लेते हैं, फिर ईमान पर कायम बाकी रहते हैं, इन्ना यकीनन यकीनन, ऐ तौबा करने वाले, ऐ नदामत का इजहार करने वाले, अपने रब को मानने वाले, तौबा कबूल करने वाला, यकीन रखने वाले, इन तमाम गुनाहों के बाद, गलतियों के बाद, ऐसे बंदे को अल्लाह ताला धुतकारते नहीं, बल्कि ज़रूर ज़रूर ऐसे बंदे के हक में तू अपने रब को पाएगा, गफूर और रहीम पाएगा, गफूर पे लाम लगे, और यकीनन यकीन के माना के ज़रूर सबसे ज़्यादा तुझ पर बख्शिश फरमाने वाला, न सिर्फ बख्शिश फरमाएगा अपने रहम में, मेहरबानी में और ख़ास मकाम देगा। इसकी वजाहत बीसियों अहादीस से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारे इंसानों की इतनी आवाज़ें पुकारें जिक्र के साथ सही, लेकिन अल्लाह ताला को तमाम इंसानों की आवाज़ों में सबसे अच्छी प्यारी आवाज़ अल्लाह को जो लगती है, पसंद फरमाते हैं, गुनाहगार इंसान की, गुनाहगार बंदे की पूरे दिल के साथ नादिम होकर अपने रब की तरफ, मुझे माफ़ कर दे, माफ़ कर दे, फुला हुआ ये तरफ करके जो कहता है, ये जो बोल निकलते हैं, ये बोल अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा प्यारे और पसंद है। बस इसी ये लफ्ज़, ये मज़मून कुरान में जगह जगह, ये हदीस का मज़मून उसी के तहत है, लगफूर रहीम का इश्क मतलब ज़रूर ज़रूर बख्शने वाला फरमाएगा। उस को जिक्र कर कर इस उम्मत के लिए, क़यामत तक के लिए, फिर उस सिलसिले को फिर आगे बढ़ाते हैं। वलम्मा सकता मूसा अल गज़ब, लफ्ज़ी माना साकित, खामोश होना,
यानी दूर हो गया। जब खामोश हो गया मूसा अलैहिस्सलाम से गुस्सा, कल के इसमें तफसील बता दी गई थी किस कदर बरहम हुए थे, सर के बाल पकड़ कर पूरी तरह अपने ख्वाबों में रख कर अब मुक्का रसीद करने ही वाले थे। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम के मुक्के का भी तस्किरा, घूसा मारने का भी तस्किरा पारे 20 में आएगा। उसको जान से मारने के इरादे से सिर्फ सदा तंबी करने के लिए, नान डपट करने के लिए एक शख्स को बराए ना मुक्का रखा तो आनंद पानंद जो बंदूक की गोली से भी तड़पने के बाद मरेगा, फिर फौर मर गया हो पारे 20 में वो तफसील भी आएंगी। ये भी पनाह तलब करते हुए रहम की दरख्वास्त करते हुए बात को समझो मेरी सुनो कहते हुए अपनी माँ का वास्ता देकर कहे, मेरी अम्मा के बेटे हम भाई तो हैं सौतेले भी नहीं हकीकी भी, दरमियान में माँ का वास्ता दिया हारून अलैहिस्सलाम ने, यबना उम्मी जल्दबाजी मत कीजिए, बात सुनिए जो कल की तफसीर में गुजर गया था। जब मूसा पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा काफूर हो गया, अभी उर्दू के लिए ऐसे अल्फाज बन गए कोई फर्क नहीं, खामोश हो गया, दूर हो गया, काफूर हो गया, काफूर ठंडा रहता है, तर्जुमे में कोई फर्क नहीं है, माना में कोई फर्क नहीं, मतलब में कोई फर्क नहीं, जबान का फर्क है। तो जो गुस्से में फौरन तख्तियाँ नीचे डाल दी थी, अब तख्तियों को उठा लिया, अखज़ल अलवाह, यहाँ एक बात मालूमत में साफ करने की ज़रूरत है, लौहन की जमा अलवाह, कई तख्तियों की शक्ल में तौरा दी गई थी। 20वें तफासिर में बाद वाक़ियात में, बल्कि हमने दरमियान पीछे से कहा था कि इतने तख्तियाँ थी, कहते हैं कि इतने तख्तियाँ टूट गईं, बस तख्तियाँ उठकर चले गई, तो सारी वजाहतें लिखते चले गए। कुरान का सादे सीधे लफ्ज बताते हैं कि कोई तख्ती गई हुई नहीं, वो कहते हैं कि एक तख्ती को अलवाम कहते नहीं, मैं एक आदमी यहाँ से मिला, मैं एक लोगों से मिला, इस्तेमाल है ही नहीं, अगर होता तो अल्लाह ताला फरमाते अखज़ लौहन फरमाते हैं, तो फिर वो सारी की सारी बातें जो बयान की जाती रहती हैं समझ में आने के करीब थी। सारे तख्तियाँ मौजूद हैं, जमा का सेगा प्लूरल है, उसका स्टार्टिंग पॉइंटिश होता है 3 से, 2 के बाद से शुरू होता है अरबी में, उर्दू अंग्रेज़ी वगैरह में 1 के बाद से जमा शुरू होता है, 2 के बाद से जमा का इतलाक शुरू होता है। तो पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाम तख्तियाँ, जैसे अलहम्दु में तमाम तारीफ अल की वजह से, अल के 4 तरीक़ों से माना बनते हैं, उसकी एक हकीकत है जो ज़बानदानी में पढ़ेंगे उसको समझ में आएगा वो। तो पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाम की तमाम तख्तियाँ उठाई, उठाकर कौम से बताया, देखो जो वादा करके लेके गया था मैं लाने के लिए, ये अल्लाह ताला ने दिए हैं, आए मेरी कौम, चूँकि अब कौम तो नादिम भी हो गई, तौबा का क्या तरीक़ा चाहे बताई भी, अब वही तख्तियों के अंदर मौजूद है उनकी तौबा का तरीक़ा भी। पारे 1 में तो इंतहाई इख्तिसार के साथ आ गया, फ़क्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम, उसी तौरात के ज़रिए से फैसले खुदाबंदी, फैसला सुनाने से पहले बता दिया कि फैसला किसका, रब का, कौन रब,
जिसने तुमको पैदा किया बाकी रखा, जिंदगी दे रहा है वो, लौटना उसी के पास है। तो फिर नुस्खतिया उन तमाम के तमाम तख्तियों में पैगंबर मूसा ने वजाहत कर दी, इसके अंदर तुम्हारे लिए सब कुछ है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, किस चीज़ के साथ जुड़कर रहना है। खौफ खुदाबंदी है तो तुम्हारी ज़िंदगी की भलाई का ये है, ये ज़िंदगी तो जीना चाहोगे तो चलती है, गुजरती है, ना भी चाहो तो गुजरती है। रात भर पड़े रहते हैं, दिन भर भी फुटपाथ पे बीचों लोग पड़े हुए रहते हैं, सांस है तक चलना है, चलना है, चलना है, चलना है। पर ज़िंदगी दिया है अल्लाह ताला, तो जीने का ढंग सीख कर जीना है। वो जब तक मुकर्रर किया है जब तक ही रहने वाली है। ये दुआएं आफत से बचा फला बचा, उसकी वजाहत एक से ज़्यादा मरतबा की जा चुकी। हर इंसान की ज़िंदगी में मौत दो तरीक़े की है, होती है किस है, आने वाली रुकावटों से बचाव के लिए, हिफाजत खुदाबंदी के लिए। आने वाली रुकावटें भी खुद इंसान की गलत हरकत, गलत फिक्र, गलत कारिस्तानी से होती है, जो उसके बवाल के तौर पर आता है, उसके लिए तरीक़े हैं। अजल मुसम्मा मुकर्ररा मुद्दत से आगे बढ़ने वाला कोई भी नहीं, कोई नबी भी नहीं। तो देखो इस किताब के अंदर यानी तौरात में यानी कुरान में तौरात अबरानी लफ्ज है, उसके माने किताबुल्लाह कुरान शरीफ में हिदायत है, रहनुमाई हर चीज़ की। फिर अल्लाह ताला के रहम के तरीक़े क्या क्या हैं सब बता दिए, मगर ये सब कुछ है उन लोगों के लिए जो हकीकत में खौफ खुदाबंदी रखता हो, रहम के माने डरना। अल्लाह का कलाम है बोलकर इज्जत के साथ अदब के साथ उसके हुक्म को सर आँखों पर समझ कर, भले उसमें अपनी जान जाती हो, रब का फैसला है, जान देने वाला, ज़िंदगी बाकी रखने वाला। अब यहाँ इस तरीक़े में अगर बताए कि ज़िंदगी इस तरीक़े से ख़त्म करना है तो ख़त्म करना रब को मानना है। ये खैदा सुना दिए, अब खौफ नादिम होकर बताई थी, अब तौबा का क्या है। तो अल्लाह का हुक्म हुआ, आपने दुआ की, पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम वो दुआ की तफसील ने खुद बखुद उसमें अटैच है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया सारे के सारे जितने तुम्हारी कौम है उस कौम के 70 नुमाइंदों को मुंतखब करो, तौबा का तरीक़ा हम बताते हैं, तूर के पास लेकर आओ। दो चीज़ें करने के लिए वहाँ पर बुलवाए। देखो तुम्हारा पैगंबर वो है जो तुम्हारे रब से कलाम करता है, अल्लाह उससे कलाम फरमाते हैं। ऐसे 70 नुमाइंदे जिनके बल बोते पर सारी के सारी कौम उनके फैसले को, उनके हुक्म को, उनकी राय को पूरा यकीन करके कबूल करती हो, ऐसे 70 अफराद का तायुन करो। पहले बारे में सिर्फ इतना आ गया सुम्मा बासनाकुम मिन बादी मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, बस उस आयत की तफसीर है जो पूरे एक रुकू तक 6-7 आयतों तक चली गया। सूरह बकरा में जो कुछ है उसी की तफसीर है पूरा का पूरा कलाम पाक। पहले पारे में सुम्मा बासनाकुम बादी मौतिकुम, तुम तमाम को मार दिया, मुर्दा पड़े हुए थे, फिर एक दूसरे के बाद एक को फिर जिंदा किया, क्यों दी हमने ज़िंदगी, थोड़ी सी गुस्ताखी की थी उन्होंने, तो चलो तौबा का क्या तरीक़ा है, तुमको ये भी यकीन दिला दें। देखो तुम्हारे रसूल से तुम्हारा रब बात कैसे करता है, गुफ्तगू तुम भी सुन लो। सुना भी उन्होंने, जो कह दिया उसमें हुआ जो ही पहुँचे
गहरा भरा है, ताबर जैसे कुछ तारीखी तारीखी की जैसा, धुए धुए की जैसी शक्ल। बिजलियां कड़कने लगी, आम कड़क से भी ज्यादा। अबर आया, बातचीत हुई अल्लाह ताला से, पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम की। अंधेरी अंधेरी जैसी शक्ल होगी ना, जितने के सत्तर नुमाइंदे जितने थे, तमाम के कान अच्छी तरह सुने, मगर आंख कहां से देखती है। नफ्स ने शरारत की, पैगंबर हम कैसा समझ लें कि ये अल्लाह ही थे, सामने तो रुख हटा के बता दो, बोलो ना। बस इसके बाद जो शामत आई, मौत वाक़ हुई, फिर उनकी ज़िंदगी कैसे मिली उसकी तफसील अगली आयत से। सुभान अल्लाह।